दोस्तों, आज આપણે एबीसीडी એટલે કે આલ્ફાબેટ્સને એના ઉચ્ચાર કઈ રીતે થાય છે એ સમજવાનો પ્રયાસ કરીએ। એબીસીડી તો બધાને આવડતી હોય છે, A ફોર એપલ, B ફોર બોલ, C ફોર કેટ આવી રીતે, પરંતુ એનો ઉચ્ચાર કઈ રીતે થાય, દરેક આલ્ફાબેટનો ઉચ્ચાર કઈ રીતે થાય છે એ આજે આપણે સમજીએ। સૌથી પહેલા A, તો A નો હિન્દી અને ગુજરાતી બંનેમાં ઉચ્ચાર અ થશે। B બ, C ક, D ડ દ, हिंदी गुजराती बंने में एवो ज एक सरखो ज उच्चार थाय, ड पण थाय अने द पण थाय। त्यार पछी ई नो उच्चार छे ए थी थाय। त्यार पछी एफ फ, जी ग, एच ह, आई ई, जे ज, के क, एल ल, एम म, एन न, ओ ओ, पी प, क्यू क्व, क अने व जोड़ेला छे એટલે क्व, आर र, एस स, टी एना बे उच्चार थाय, ट पण थाय अने त पण थाय। त्यार पछी यू छे ए एनो उच्चार छे આપણે यू बोलीए छीए पण एनो साचो उच्चार अ थी थाय छे એટલે एना माटे अ लख्युं छे। वी व, डब्ल्यू व, वी अने डब्ल्यू बंनेना उच्चार व ज थाय। एक्स क्ष, क अने स जोड़ेला छे। त्यार पछी झेड ज, एनो उच्चार थाय छे ज। आ रीते बाल दोस्तों तमारे आल्फाबेट्स एटले के एबीसीडी ने बराबर समझवानो प्रयास करवानो, एनो केवो उच्चार थाय छे फरीथी एने समजी लेवानुं अने आ रीते तमारे याद राखवानुं छे। थैंक यू दोस्तों।